तो बच्चों यहाँ पे देखो कितने सारे खिलौने हैं, खिलौने ही खिलौने। ये क्या है? ये हमें मिला है, वाओ, ये है कार, वाओ। और यहाँ पे देखो क्या है? ये है एक गाय नहीं बेटा, ये है बकरी। वाओ, कितनी अच्छी बकरी है। इसको यहाँ पे रख देते हैं, वाओ। और यहाँ पे क्या? ये है पुलिस बाइक, वाओ, पुलिस की बाइक। इसको यहाँ पे रख देते हैं। और यहाँ पे क्या? ये है ऑटो। ये बच्चा देखो कितना शरारती बच्चा है। ये क्या है बेटा? ऑटो, वाओ, पीले रंग का ऑटो नहीं, ये तो है हरे रंग का ऑटो। इसको यहाँ पे रख देते हैं। ओ माय गॉड, चूहा भी यहाँ पे बैठा है, देखो, वाओ। चूहे का एक कान है नहीं। चलो इसको देखो बेटा, चला के दिखाओ ये कैसे चलता है। मुझे पता नहीं ये कैसे चलता है, आप चला के दिखाओ थोड़ा सा। नीचे रखो इसको, एक बार चला के ना इसकी चाबी भरो। तो चूहे को हम यहाँ पे रख देते हैं। ये यहाँ पे हमने इसको रख दिया, वाओ। ओ माय गॉड, जहाज, एरोप्लेन। ये कैसे चलता है? मुझे चला के एक बार दिखाओगे बेटा? इसको चला के दिखाओ एक बार इसको, ये कैसे चलता है। मुझे पता नहीं ये कैसे चलता है, आप चला के। ओ माय गॉड, ओ वाओ। ये वहां पे देखो बच्चों, यहाँ पे देखो एरोप्लेन जाने वाला, वाओ माय गॉड, ओ नो, वाओ, कितना शानदार। ये देखो, वाओ। ये कितने का है बेटा? 2 रुपए का? ओ नो, इतना सस्ता। तो हम यहाँ पे एरोप्लेन को भी रख देते हैं, वाओ। एरोप्लेन हमने रख दिया है। हमारे पास कितने खिलौने हो चुके हैं। और यहाँ पे अभी भी देखो, वाओ, ये क्या है? हेलीकॉप्टर। तो यहाँ पे देखो हमारे पास हेलीकॉप्टर भी है बेटा, चला के दिखाओ कैसे चलता है। मुझे पता नहीं है कैसे चलता है। इसको बैठ जाओ नीचे, चला के दिखाओ इसको। तो यहाँ पे देखो हेलीकॉप्टर जाने वाला। ओ नो, वाओ, कितना शानदार नजारा था। ओ वाओ। तो यहाँ पे देखो दोबारा फिर से हम देखेंगे हेलीकॉप्टर कैसे चलता है। और ये देखो स्टार्ट हो चुका है, उसकी रेस भर दी है, चाबी भर चुकी है। ओ माय गॉड, ये तो हमारे बीच में ही बच चुका है, वाह, कितना अच्छा। देखो तो ये बेटा कितने का है? 2 रुपए का? ओ नो, इतना सस्ता। वहां पे देखो ये क्या है? हेलीकॉप्टर, वाओ। ये देखो, ये तो मुझे लगता है हाथी भी है यहाँ पे, वाओ। और यहाँ पे ये देखो, ये क्या है? मछली। और ये क्या है? ये तो देखो जेसीबी लग रहा है मुझे, वाओ, बड़ा जेसीबी। ओ नो, आपने जेसीबी को हवा में उड़ा दिया। ओ, ये तो टूट जाएगा बेटा, इसको ऐसे मत फेंको। तो जेसीबी की मदद से हम देखते हैं क्या कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो हमारे पास एक ट्रॉली है, उसमें है खिलौने। ओ, ऑटो पलट चुके हैं, पर ऑटो को हम सीधा करेंगे इस जेसीबी से। तो ये छोटा सा बच्चा देखो जेसीबी से ऑटो को सीधा करेगा। नहीं हो रहा, करो दोबारा करके देखो ना, कैसे नहीं होता। ऐसे नहीं बेटा, इसको सीधा करते ले आओ, मैं दिखाता हूँ आपको कैसे होता है। देखो ये ऑटो हमारा पलटा है, और ये जेसीबी से, ओ नहीं, आपसे नहीं होगा बेटा। वाओ, जेसीबी के ऊपर ऑटो रख देते हैं यहाँ पे। ओ, ये क्या हो रहा है बेटा? ऐसे आपके पैर पे चोट लगेगी। यहाँ पे देखो ये लाल कार की रेस लगा के देखते हैं। वाओ, ये है बकरी, बकरी जा रही है, मैं, बकरी करती है मैं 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 मैं। और ये पुलिस बाइक, वाओ। तो वीडियो बच्चों लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ओ नो,